अगर आप सर्दी खांसी गले में ख़राश से परेशान हैं तो इस तरह से आंवले की गोली बनाकर रखें और रोज़ाना एक गोली आपको खानी है। कुछ ही दिनों में सर्दी ज़ुकाम खांसी गले में ख़राश बिल्कुल ख़त्म हो जाएगा और ये गोली बनाकर आप बच्चों को भी दे सकते हैं। बच्चे इसे बहुत ही शौक़ से खाएंगे क्योंकि बच्चे अक्सर आंवला खाते नहीं हैं क्योंकि आंवला थोड़ा कड़वा कसैला होता है। तो चलिए जानते हैं आज इस रेसिपी को बनाना कैसे। आंवले की ये गोली बनाने के लिए आपको लेना है मिक्सी का जार और इसमें ऐड करें कटा हुआ आंवला, पुदीना पत्ता, अदरक और इसे पीस लेना है। अब लेना है एक फ्राई पैन और इसमें ऐड करें थोड़ा सा पानी, 1.5 कप चीनी और मीडियम फ्लेम पर गैस को रखें। फिर इसमें ऐड करें भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, काला नमक, आधी चमची काली मिर्च का पाउडर, इलायची पाउडर। अब इसे मीडियम फ्लेम पर कुछ देर पका लेना है जब तक कि चीनी बढ़िया से घुल नहीं जाती है। 10 से 15 मिनट के बाद आप देख सकते हैं चीनी काफ़ी गाढ़ी हो चुकी है और बढ़िया से चीनी घुल चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे पिसा हुआ आंवला, पुदीना और अदरक का पेस्ट और इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें ऐड करें थोड़ा सा सौंठ का पाउडर, थोड़ी सी इसमें डालें दालचीनी पाउडर और इसे मिक्स कर लें। तब तक पकाना है जब तक कि पानी पूरी तरह से सूख नहीं जाता। तो चलिए इसे मैंने 15 मिनट और पका लिया है। इसमें नमी बिल्कुल भी नहीं है, ये पूरी तरह से सूख चुका है। अब मैं इसमें डालूँगी थोड़ा सा गरम मसाला पाउडर। घर का गरम मसाला पाउडर बना हुआ ही यूज़ करें, मार्केट का मसाला पाउडर यूज़ नहीं करना है। अब इसे मिक्स कर लें और गैस को कर दें ऑफ़ और इसे एक प्लेट में निकाल लें और इसे रख दें ठंडा होने के लिए। जब थोड़ा ठंडा हो जाए फिर हाथों में घी लगाकर इस तरह से छोटे छोटे से बॉल्स बना लेने हैं। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया लग रहा है इसका कलर भी। इस तरह से आंवले की छोटी छोटी सी गोली बना लेनी है। आप देख सकते हैं सभी को मैंने बना कर रख लिया है। अब मैं ली हूँ एक बॉल और इसमें डाली हूँ 1 चम्मच आमचूर पाउडर, आधी चमची इसमें डाली हूँ पीसी हुई चीनी, आधा चम्मच नमक और इसे मिक्स कर लेना है। अब इसमें सभी आंवले की गोली को डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है विटामिन सी से भरपूर आंवले की ये चटपटी टेस्टी सी गोली। इसे रोज़ाना एक खाएं, सर्दी खांसी और गले के खराश को हमेशा के लिए दूर भगाएं। बच्चों को बनाकर दें, बच्चे इसे मांग मांग कर खाने वाले हैं। बहुत ही चटपटी टेस्टी सी बनकर तैयार हुई है ये आंवले की गोली। इसे आप किसी भी कांच के बॉटल में भरकर रखें, ये महीनों ख़राब नहीं होता है। फ्रेंड्स, आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर करें। वीडियो देखने के लिए थैंक यू।